बारिश की बूंदें खिड़की के शीशे पर आहिस्ता आहिस्ता दस्तक दे रही थीं। अनाया कुर्सी पर सिमटी बैठी थी, थोड़ी हाथों पर टिकी हुई, बाहर के संजीदा आसमान को देख रही थी। नया घर खूबसूरत तो था, लेकिन दिल अभी तक आदास था। इसे अपने पुराने दोस्तों और गलियों की याद आ रही थी। अचानक इसकी नजर आंगन के कोने में किसी हरकत पर पड़ी। इसने गौर से देखा। वो एक नन्हा सा पप्पी था, गीला, कान लटके हुए, झाड़ियों के नीचे बारिश से बचने की कोशिश कर रहा था। दिल धड़कने लगा। अनाया ने जल्दी से सुर्ख छतरी उठाई और नंगे पांव बारिश में दौड़ पड़ी। गीली घास इसके पैरों को छू रही थी, लेकिन इसकी नजर बस इस पप्पी पर थी। वो झाड़ियों के पास घुटने के बिल बैठ गई। पप्पी ने कमजोर सी गर्दन अलिफाटे आई, बड़ी आंखों से इसे देखा। अनाया ने आहिस्ता से हाथ आगे बढ़ाया। पप्पी ने सूंघा और हल्के कदमों से करीब आ गया। जैसे ही अनाया ने इसे उठाया, वो इसके सीने से लग गया। बारिश अब भी बरस रही थी, लेकिन अनाया को लगा जैसे ये लम्हा सबसे गर्म और महफूज है। घर आते ही इसने प्यार से कहा, तुम्हारा नाम बरूनो होगा। पप्पी ने दम हिलाई, जैसे कह रहा हो मुझे पसंद आया। अनाया ने बरूनो को नर्म तौलिए में लपेटा, आहिस्ता आहिस्ता इसका जिस्म खुश्क करने लगी। आग की गर्मी ने दोनों को सुकून दिया। इसने एक छोटे प्याले में गर्म दूध डाला। बरूनो ने फौरन पीना शुरू कर दिया। अनाया ने खुशी से देखा जैसे वो बरसों बाद सुकून महसूस कर रही हो। अगली सुबह दरवाजे पर हल्की हल्की खटखट सुनाई दी। इसने दरवाजा खोला तो बरूनो दम हिलाता, आंखों में चमक लिए खड़ा था। वो दोनों घास के रास्ते पर चलने लगे। बरूनो हर फूल सूंघता, तितलियों के पीछे भागता। अनाया हंस रही थी, दिल हल्का महसूस कर रही थी। दोपहरों में अनाया बाग में किताब पढ़ती, ब्रूनो उसकी गोद में सर रखकर आराम करता। कभी कभार उसकी आंखें बंद हो जाती, जैसे इसकी आवाज लोरी हो। एक दिन बरूनो ने इसका मोजा मुंह में पकड़ा और भाग निकला। अनाया हंसते हुए इसके पीछे दौड़ी, बरूनो को खेल मिल गया। इस दिन स्कूल से आंखों में आंसू लिए वापस आई। बड़े दरख्त के नीचे बैठ गई। बरूनो आहिस्ता से आया, पंजा इसके घुटने पर रखा और गाल पर हल्की सी चाट देकर मुस्करा दिया। सर्दियों में बर्फ हर तरफ सफेद चादर बिछा देती। वो दोनों बर्फ में दौड़ते, छोटे पांव और पंजों के निशान साथ साथ बनते। बिहार में जंगली फूल खिल जाते। बरूनो हमेशा एक बड़ा सा डंडा उठा लाता, जैसे किसी इनाम को फखर से दुखा रहा हो। गर्म रातों में वो घास पर लेटकर जुगनुओं की रोशनी देखते। हुआ खुशबू से भरी होती और दुनिया जैसे थम जाती। महीने साल में बदल गए। बरूनो बड़ा और मजबूत हो गया, मगर अनाया के हर कदम के साथ रहता जैसे साया। कभी कभार वो झील किनारे खामोश बैठते, डूबते सूरज को देखते। कोई बात नहीं, बस खामोशी और सुकून। एक शाम अनाया ने बरूनो के सर पर हाथ फेरते हुए सोचा, ये सिर्फ मेरा पालतू नहीं, मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। वो जानती थी जिंदगी बदलती रहेगी, मगर बरूनो की मोहब्बत हमेशा इसके साथ चलेगी। हर मुस्कुराहट, हर याद में।